ਬਾਨਾ ਸਿੱਧੂ ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਟਰੈਵਲ ਏਜੰਟ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੁੱਟਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਠੱਗੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਅੰਦਰ ਦੇਤਾ। ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਫੜ ਕੇ ਦਿਬਰੂਗੜ੍ਹ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਤਾ ਅਸਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੂੰ। ਸੋ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਛਡਾਉਣਾ ਧੂਰੀ ਵਿਖੇ। ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੋਰਚਾ ਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਾਨਾ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਇੱਕਦਮ ਰਿਹਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਤੇ ਜੇ ਨਾ ਕੀਤਾ ਧੂਰੀ ਰੇਲ ਗੱਡੀਆਂ ਦੀ ਜੰਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਕੋਈ ਰੇਲ ਗੱਡੀ ਕੱਲ੍ਹ ਧੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰੂਗੀ। ਇਹ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ MLA ਜਿੱਤਿਆ, ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਜਿਤਾ ਕੇ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣਾਇਆ, ਤੂੰ ਉਸੇ ਇਲਾਕੇ ਭਦੌੜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਚੁਣ ਕੇ ਭਾਨੇ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਗਲਤ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਪਾਤਾ। ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਹਿੰਦੂ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਲੀਡਰ ਸੀ ਮਦਨ ਮੋਹਨ ਮਾਲਵੀਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਨਾਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਿੰਦੂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਰੰਭ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦਾ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਰੱਖੋ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮਾਣ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਰਵਾਇਤੀ ਸਿੱਖ ਲੀਡਰ ਹੈ ਇਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ BJP ਅਤੇ RSS ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਪਟਿਆਲਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵੀ ਉੱਧਰ ਚਲੇ ਗਏ, ਸਾਰੇ ਕਤਾਰਾਂ ਬੰਨ ਲਈਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ BJP 'ਚ ਜਾਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਅਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਤਲ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਵਜ਼ੀਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਜ਼ੈੱਡ ਦੇਤੀ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖ ਬਦਲਾਖੋਰ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਣਗੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਾਰਿਆ, ਮੈਂ ਵੀ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿਓ। ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿਓਗੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਛੇਤੀ ਮਿਲ ਜੂਗਾ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਨਿਮਰਤਾ ਸਹਿਤ ਆਪ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਅਰਥ ਕਰਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਅਤਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਦਿਨ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰੀ ਹੈ। ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਹਿੰਦੂ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਲੀਡਰ ਸੀ ਮਦਨ ਮੋਹਨ ਮਾਲਵੀਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਨਾਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਿੰਦੂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ
आरंभ कर रही है। तो साड़ी सारे की खास है कि तुसी उसका नींह पत्थर रखो। ये बहुत वड्डा मान उस वेले संतां नूं मिलिया। अंग्रेज भी संतां दी बहुत सेवा करते सी और इन्हां नूं सिखां दा लीडर भी मनते सी। हुण साडे विच ते हिंदुआं दे विच की फर्क है? जिहड़ा साडा हिंदू वीर है, जदों उस नूं लोड़ पैंदी है वो सिख कोले आउंदा है कि तुसी साडा धर्म बचाया, तुसी अग्गे लगो ते अंग्रेजां नूं कढो। हुण साध संगत जी, की आपां ने सिखां ने सोचिया सी कि अंग्रेज नूं कढ के सानूं की मिलेगा? पर हिंदू ते मुसलमान ने सोच लिया सी कि सानूं की मिलेगा। फिर सिखां ने अंग्रेजां नूं कढ़न दे लई बहुत कुरबानियां कीतियां। ये अज भी हिंदू मनदा है। पर साध संगत जी, ये मैनूं दसो कि अंग्रेज तां आपां ने कढ ले, आपां नूं की मिलिया? अंग्रेज कढ के हिंदुआं नूं हिंदुस्तान इंडिया मिलिया, जिन्हों अज असी माड़ा कह रहे हैं कि साडे उत्ते जबर कर रहा है। मुसलमानों नूं अपना देश पाकिस्तान मिलिया, जिहड़ा सिख अज पाकिस्तान दे विच है वो मुसलमान का गुलाम है। जिहड़े असी अज इंडिया हिंदुस्तान दे विच है, असी हिंदू दे गुलाम है। हुण मैनू दसो कि छाल मारन तो पहला आपां कदे सोच रहे हैं कि आपां पार लंघांगे, बेड़े नूं पत्तन ते लावांगे? एहो जी सोच सिख कौम दी है। पर जे मैं कहां कि भाई मेरे कोले हुणे आ जाओ, जिन्हें अंग्रेजां दे मुल्क च जाना है इत्थे लाइन ला दो, अमरीका किन्ने जाना है, बरतानिया किन्ने जाना है, ऑस्ट्रेलिया किन्ने जाना है, न्यूजीलैंड किन्ने जाना है, तो उत्थों ज़्यादा बंदे लाइनां दे विच लग जाणगे। फिर हुण अंग्रेजां दे कोले क्यों जांदे हैं जी? पहलां तां आपां ने कढ़ता उन्हां नूं, हुण असीं पैसे खर्चदे हां 40-40 लख रुपया, ਉਹ ਵੀ ਜੰਗਲਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਸੋਚਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਾਂਹ ਕੀ ਹੋਊਗਾ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਰਵਾਇਤੀ ਸਿੱਖ ਲੀਡਰ ਹੈ, ਇਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਬੀਜੇਪੀ ਅਤੇ RSS ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਪਟਿਆਲਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵੀ ਉੱਧਰ ਚਲੇ ਗਏ, ਸਾਰੇ ਕਤਾਰਾਂ ਬੰਨ ਲਈਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੀਜੇਪੀ 'ਚ ਜਾਣਾ। ਹੁਣ ਨਵੀਂ ਗੱਲ, ਬੀਜੇਪੀ ਅਤੇ RSS ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨਿੱਜਰ ਨੂੰ
शहीद कर दिता। फिर रिपू दमन सिंह मलिक नूं शहीद करता, सुखदीप सिंह नूं कैनेडा दे विच शहीद करता, बरतानिया दे विच अवतार सिंह खंडे नूं शहीद कर दिता, पाकिस्तान दे विच परमजीत सिंह पंजवर नूं शहीद कर दिता, पाकिस्तान दे विच लखबीर सिंह रोडे नूं शहीद कर दिता। इत्थे अंदर हरियाणे दे विच दीप सिंह सिद्धू नूं शहीद किया, पंजाब दे विच मूसेवाल नूं, हुण साध संगत जी जदों प्राइम मिनिस्टर कैनेडा ने अपनी पार्लियामेंट दे विच कहा कि एक कातल कड़े है वो इंडिया दियां जथेबंदियां खुफिया एजेंसियां सारे पोल खोलते, पर मोदी सरकार ने की किया, पहला तो मुकरी, पर जेड़ा देश का विदेशी मामलों का वजीर है जयशंकर, उसनू सब तो उच्ची सिक्योरिटी देती जेड प्लस। इहदा मतलब की है, क्यों सिक्योरिटी दिती है अपने विदेशी वजीर नू? क्यों करके इन्हां नू डर है कि हुण सानू सिख पैणगे, तां ही दिती है ना। पहलां क्यों ना दिती? कल साध संगत जी मैं दिल्ली पार्लियामेंट चों आया, सारियां पार्टियां दियां मीटिंगां होईयां कल, मैं इत्थे स्टेज ते नहीं सिर्फ कह रहा, ये सारियां गल्लां उत्थे कहीआं कि तुसी साडे सिखां नूं इत्थे भी ते विदेशां दे विच कतल करा रहे हो, शहीद करा रहे हो, फिर अपने विदेशी वजीर नूं तुसी सिक्योरिटी जेड देती है। इहदा मतलब है कि तुहानूं पता है कि सिख बदलाखोर हुंदे है ते सानूं पैणगे। सिख ये कदे डरदा नहीं है कुरबानी तो, कदे सिख नहीं डरिया है, पर अपने लीडर जिहड़े बीजेपी च जा रहे है उन्हां दे संबंधी जिहड़े है उन्हां नूं मैं पुछदा कि इहो जी संगत करके एक गरदारां दी एक बुजदलां दी ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਿੱਤਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਰਕ ਪਊਗਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਏ ਹੋ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਫਤਾ ਰੱਖਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ। ਫਰਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈਣਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਗੇ, ਪੰਥ ਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰਨਗੇ। ਪੰਥ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ? ਮੈਂ ਮਰਾਂ ਪੰਥ ਜਿਉਂ। ते गरदार सिख की कहिंदे है? मैं जूआं पंथ मरे। कि कोई भी एहो जिहा सिख है जिहड़ा एहो जिहे बंदियां दे नाल संगत कर सकदा? मैं ये भी कहा कि चलो तुसी कहिंदे हो कि खालिस्तानियां नूं असीं मारिया, मैं भी खालिस्तानी है, मैनू मार दिओ। जे मैनू मार दोगे खालिस्तान छेती मिल जूगा, उहदा फायदा होगा,
पर बीजेपी आरएसएस वाले जे तुहाडा टीसी का बेर ला लिया फिर मस्जिदां नूं गुरद्वारां नूं गिरजे घरां नूं ढा के मंदिर किवें बनाओगे, हिंदू राष्ट्र किवें बनाओगे? मेरा तां फायदा हो जूगा पर तुहाडा फायदा नहीं होना। जिहड़ा तुसीं रुख फड़ लिया सिखां नूं निशाना बनाउण दा, ये भूंडा दी खखर नूं जे ना छेड़ दे तां कम सारा चली जांदा सी। पर ये जिहड़े सिखां नूं निशाना बना के ते दसो मैनूं अज कोई भी सिख लीडर ने कहा होए कि हिंद सरकार बीजेपी ने सिखां दे कतल बाहर दे मुल्कां च कराए है, करे है। नहीं कहा। क्यों करके फिर बीजेपी हुकूमत नाराज हो जूगी? पुछो इन्हां नूं। अकाल तख्त साहब के जथेदार ने कहा, एसजीपीसी ने कहा, किसी बादल दलिए ने कहा, किसी दिल्ली की कमेटी ने कहा, सारे मूँह बंद किए पे है। कि गलों लालच है कि सानू गद्दी मिलेगी? नौजवानों को फड़ फड़ के दिब्रूगढ़ जेल के भेजता है, असाम के अमृतपाल सिंह हूँ कोट दुन्ने का सिंह है बाना सिद्धू, वो बेचारा नशे के खिलाफ प्रचार करता सी, फिर ट्रैवल एजेंट जड़े तुहानू लुटदे सी उन्हां तों पैसे वापस मुड़ाउंदा सी, जिहड़े ठगी करदे सी उन्हूं फड़ के पंजाब दी आप सरकार ने अंदर देता। भगवंत सिंह मान उसने अपने हलके ते चीफ मिनिस्टर ने, सो उसनू आपां ने छड़ाउणा। सो कल धूरी विखे आपां बहुत वड्डा मोर्चा ला रहे हैं कि भाना सिद्धू नूं एकदम रिहा किया जाए, तो जे ना किया धूरी रेलगड्डियां दी जंक्शन है, कोई रेलगड्डी कल धूरी दे विचों नहीं गुजरूगी, ते तुसी देखना है। बोले सोनिया, श्री अकाल। ए तुसी देखना है, मैं तो उत्थे होऊंगा ही हूं पर मैं तुहानू भी देखना चाहुंदा है। कल 11 बजे धूरी, ये चीफ मिनिस्टर का इलाका है जिथों ये MLA जिते है, इस नूं भी दसना है कि लोग जिन्होंने तेनों जिता के चीफ मिनिस्टर बनाया, तू उस इलाके भदौड़ दे विचों इस नूं चुन के भाने सिद्धू नूं तू गलत गिरफ्तार करके जेल च पाता। सो सात संगत जी, ये सारियां गल्लां जिवें अज बाबा अतर सिंह जी का आपां वड्डा दिन मना रहे हैं, इन्होंने बहुत सेवा कीती है, इत्थों दी संस्था खैरा साहब ते इन्हां दे नाल लगदे होए सारे मैंबर जिन्हें भी हैगे है, परमिंदर सिंह ढींसा, बाबा टेक सिंह,
सरदार गुरनैब सिंह, दया सिंह लहारिया, गुरजंत सिंह डुगन, भुपिंदर सिंह गरेवाल, भाई हरजिंदर सिंह, सिमरजीत सिंह, ये सारे कहते हैं कि असी पंजाब सरकार नूं जमीन देने दे लई तैयार है। तो पंजाब सरकार इत्थे मेडिकल कॉलेज बना दे, जिहड़ा सेंटर ने मता पास किया होया। हुण सरदार भगवंत सिंह मान इन्हां दे जिहड़ा इन्हां ने दान दिता वो लैण नूं तैयार ही नहीं, ते नुकसान किहदा होगा, मनुखता दा होगा, साडा होगा। इत्थे संत अतर सिंह जी कहिंदे सी मैं एक केंद्र बनाउणा पढ़ाई लिखाई दा, अजे तक इस नूं यूनिवर्सिटी दा खिताब नहीं दिता गया किसी सरकार ने। इत्थे मैनूं पता है DGP दे खिलाफ, फलाने दे खिलाफ गल्लां होई हैं, पर जिन्हां दे खिलाफ इस स्टेज तो गल्लां होई हैं उन्हां नूं पदवी किन्ने दित्ती है दसो? झाड़ू नूं तो वोटां आपां ने पाईआं, तदे झाड़ूआं दी सरकार बनी है। छेवें पातशाह श्री हरगोबिंद साहब ने मुगल हुकूमत वे गैर मुसलमान कृपान नहीं सी चक सकदा, घोड़े की सवारी नहीं सी कर सकदा, ताज नहीं सी रख सकदा, शिकार खेडण नूं बाज नहीं सी रख सकदा। सारियां राज भाग दियां निशानियां छेवें पातशाह ने सानूं दे दित्तियां, पर राज भाग दियां निशानियां छड्ड के हुण आपां ने बौकर फड़ ली है। दसो, हिंदू ते मुसलमानां ने अंग्रेजां दा फायदा लै लिया, सानूं मूहरे करता ते सानू हुण गुलाम करता। हुण तुसीं आपां ने ही इह सरकार बनाई है, हुण इहदा की कहा जाए आपां कि साडा दिमाग कित्थे है? वोटां वेले चक्कर खा लैंदा की हुंदा सानू? इह अपनी बनाई हुई सरकार है, 92 MLA है, सारे MP राज्य सभा दे, सारे आम पार्टी दे है। एक MP इन्हां चों कहिंदा कि हरियाणे नूं पाणी दे दो। तुसीं दसो, तुसीं सरकार बनाई है ते स्टेज ते आके लीडर सरकार नूं गालां कढ़दे है, पर जदों सरकार बनाई असीं है तां फिर सानूं ही गालां पैंदियां। समझ लिओ जरा, जदों सरहाणे ते रखोगे ना सिर रात नूं, उदों सोचो कि माण की कहिंदा सी, उदों समझ आऊगी। हुण 12 तरीक नूं इस महीने की फतेहगढ़ साहब संत जरनैल सिंह भिंडरांवालिआं दा जन्मदिन मना रहे हैं। जिस पद्धर दे उत्ते मोदी ने राम मंदिर अयोध्या बनाया, इकट्ठ किया, उस तरह सिखो दिखा दो 12 तरीक नूं उस दे योधे दे जन्मदिन ते कि सिख उहदी सोच नाल खड़े है। संत जरनैल सिंह गुरु ग्रंथ साहब की सोच ते खड़ा सी। 10वें पातशाह का हुक्म है इन गरीब सिखों को दू पातशाही, वो पातशाही मंगदा, आपां जे मंग नहीं रहे। उठो, जागो,
आजाद होइए। हुण तीन नारे लाऊंगा मैं कहूंगा सिख कौम की की मांग, तुसी तिन्ने वारी हुण कहना, देखियो जाके करे भुल नहीं जाना, तिन्ने वारी कहना खालिस्तान खालिस्तान खालिस्तान। सिख कौम की की मांग, खालिस्तान खालिस्तान। सिख कौम की की मांग, खालिस्तान खालिस्तान। सिख कौम की की मांग, खालिस्तान खालिस्तान खालिस्तान। कल फिर आप धूरी मिलते हैं। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।